जय जगन्नाथ दोस्तों, चलिए हम आज जाएंगे पारादीप देखने के लिए। पारादीप का बीच, चलिए पारादीप देखते हैं कैसा है उसका बीच। और ये नया गांव है, ये पारादीप से लगभग 10 किलोमीटर है। यहाँ प्रकृति का नज़ारा देखिए, बहुत अद्भुत है और सबसे अलग भी है। आप देख सकते हैं दोस्त, ये पानी इतना भर गया है कि बारिश का वजह से जाने के लिए बहुत तकलीफ हो रहा है। ये तो पूरा रास्ता ही पूरा पानी भर गया। हम लोग का इधर गाड़ी फंस गया है और इसको निकालने के लिए बहुत टाइम लग गया। ये पूरा समुद्र का एरिया है, देख सकते हैं। आगे जो दिख रहा है बादल और समुद्र है। पूरा मौसम पूरा अंधारे करके रखा है और रोड में पूरा पानी भर गया है। ये पूरा समुद्र है। यहाँ का बीच है ना, देखने के लिए बहुत अच्छा लगता है और मौसम भी ऐसा ही रहता है हमेशा। यहाँ घूमने के लिए बहुत सारा लोग आते हैं दूर दूर से, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारा लोग आते हैं। यहाँ आसपास में प्लांट है 2, जैसे रिफाइन और एल&टी जैसे कंपनी है। इसी वजह से भी लोग ज़्यादा भीड़ आते हैं, घूमने के लिए आ जाते हैं दूर दूर से।
अभी हम लोग वापस जा रहे हैं और ये आदमी लोग बैठने के लिए पार्क बना दिया गया है और यहाँ खाने के लिए बहुत कुछ सामान भी मिल जाता है। कोई घूमने के लिए आ जाता है तो उसको खाने के लिए सामान मिल जाता है। और यहाँ से सबसे खास बात यह है कि पास में समुद्र है, इधर एक बोर खुदा हुआ है, उसमें मीठा पानी निकलता है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर भी करिए और वीडियो कैसे लगा कमेंट भी करिए।